किसान ने इस बार खीरे की खेती की थी। भर भर के खीरे लगे थे। एक दिन बहुत सारी लोमड़ियां जंगल से गांव में आ जाती हैं और किसान के खेत में घुसकर खीरे खाने लगती हैं और खीरे की बेलें तोड़कर बर्बाद कर देती हैं। किसान जब यह देखता है तो लोमड़ियों को पकड़ने के लिए एक बहुत बड़ा गड्ढा खोदता है और गड्ढे को घास से ढककर ऊपर से खीरे रख देता है। फिर किसान झोपड़ी में छिपकर लोमड़ियों का इंतजार करने लगता है। जैसे ही लोमड़ियां आती हैं, खीरे देखकर खुश हो जाती हैं और बिना सोचे समझे खीरे पर कूद पड़ती हैं और गड्ढे में फंस जाती हैं। अब किसान लोमड़ियों को पकड़ लेता है। तभी लोमड़ियां किसान से माफी मांगती हैं। किसान लोमड़ियों को माफ कर देता है और फिर सभी साथ में रहने लगते हैं।